अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम माइक्रोवेव ओवन के कैपेसिटर और हाई वोल्टेज डायोड को टेस्ट करेंगे, और वो भी बगैर किसी मल्टीमीटर के। और इसको हर कोई टेस्ट कर सकता है, क्योंकि कैपेसिटर को टेस्ट करने के लिए हमारे पास वो मल्टीमीटर होना चाहिए जिसमें कैपेसिटर को टेस्ट किया जा सके। बहुत से मल्टीमीटर ऐसे होते हैं जिनमें कैपेसिटर टेस्ट करने की ऑप्शन नहीं होती। और जो हाई वोल्टेज डायोड है इसको तो नॉर्मल मल्टीमीटर से हम टेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मल्टीमीटर की प्राप्त पे 1.5 से लेकर 2.5 वोल्ट तक होते हैं डायोड मोड में। और ये जो माइक्रोवेव का डायोड है इसको 6 वोल्ट से ज़्यादा वोल्टेज चाहिए, तब ये कनेक्शन स्टार्ट करता है। इसलिए आम मल्टीमीटर से हम इस डायोड को तो टेस्ट बिल्कुल नहीं कर सकते। उसके लिए आपको पता है कि एक बैटरी लगानी होती है, वो पहले भी मैंने कुछ वीडियो बनाई हुई हैं। तो आज इस वीडियो में हम माइक्रोवेव ओवन के जो दो मेन कंपोनेंट हैं, कैपेसिटर और डायोड, इसको टेस्ट करेंगे बगैर मल्टीमीटर के, और वो भी माइक्रोवेव ओवन के ही लैंप से हम टेस्ट कर लेंगे। तो इस तरह का जो लैंप होता है ये माइक्रोवेव ओवन के अंदर ही होता है। इसी की मदद से हम डायोड को भी और कैपेसिटर को भी टेस्ट कर सकेंगे। तो इसके लिए कुछ ज़्यादा कंपोनेंट्स की ज़रूरत नहीं है। हमें सिर्फ ये दो क्रोकोडाइल क्लिप्स चाहिए, एक ये स्विच चाहिए ऑन ऑफ, या कोई भी ऐसा स्विच हो जिसको हम ऑन ऑफ कर सकें, और मेन एसी के लिए ये हमें वायर चाहिए। इसका जो सर्किट है वो थोड़ा समझ लीजिए। ये देखिए, यहाँ से हम AC 220 वोल्ट देंगे, एक वायर डायरेक्ट लैंप पे चली जाएगी, और दूसरी वायर यहाँ से हम कट करके तो इस वायर से और लैंप की दूसरी साइड से हम एक स्विच लगाएंगे, और स्विच के पैरेलल ही हम दो क्रोकोडाइल क्लिप्स लगा लेंगे। इन्हीं क्लिप्स पे हम डायोड भी लगा के टेस्ट कर सकते हैं और कैपेसिटर भी लगा के टेस्ट कर सकते हैं। तो चलिए मैं सेटअप बनाता हूँ और फिर हम कैपेसिटर और डायोड को टेस्ट करते हैं। ठीक है, तो ये हमारा सेटअप कंप्लीट हो चुका है। तो मेन एसी की जो एक वायर है वो डायरेक्ट लैंप पे है, दूसरी ये स्विच और यहाँ पे आ गई है, और लैंप की दूसरी साइड जो है वो भी उस स्विच की दूसरी साइड पे, और फिर यहाँ आ गई है। तो चलिए अब टेस्ट करते हैं। सबसे पहले ये डायोड को हम टेस्ट करेंगे। देखिए, जो डायोड है ये रेक्टिफायर है, तो ये वन वे फ्लो करता है, जिसकी वजह से जो AC साइन वेव है उसमें से हाफ साइकिल जो है ये फॉरवर्ड करेगा और हाफ को ब्लॉक कर देगा। तो जब डायोड ठीक होगा तो इसकी एक साइड से जो करंट है वो फ्लो हो रही होगी और दूसरी साइड में करंट फ्लो नहीं हो रही होगी। तो उस वजह से जो लैंप है ये अपनी फुल ब्राइटनेस के साथ ऑन नहीं होगा अगर ये सही होगा, और अगर शॉर्ट होगा तो लैंप फुल शॉर्ट होगा। और जब हम स्विच को डायरेक्ट करेंगे तब भी ये फुल शॉर्ट होगा। तो और इसको जब ऑफ करेंगे तो फिर इसको डिम होना चाहिए अगर ये सही है, या अगर ओपन है तो बिल्कुल ऑन नहीं होगा। तो मैं इसको लगाता हूँ, स्विच को ऑफ करता हूँ। ये मैंने लगा दिया। तो अब मैं पावर ऑन करता हूँ। ये देखिए, इस वक्त जो लैंप है वो डिम है, मतलब हाफ चल रहा है, क्योंकि हाफ साइकिल ये पास कर रहा है। ये डायोड ठीक है। अब मैं स्विच को ऑन करता हूँ, जो कि यहाँ पे शॉर्ट कर देगा, और ये बल्ब जो है ये फुल ब्राइटनेस के साथ ऑन हो जाएगा। ये देखिए, ये फुल ब्राइटनेस है, ये हाफ हो गई है, मतलब ये इसका हाफ साइकिल आगे जाने दे रहा है। तो ये बिल्कुल ठीक है। एक दूसरा टेस्ट करते हैं। पहले मैं ऑफ करता हूँ। ये AC वोल्टेज है, इसलिए इसकी पोलैरिटी का कोई इशू नहीं है। ये भी ठीक है। तो ये शॉर्ट है। ये देखिए, अभी स्विच ऑफ है, ये मैंने ऑन किया, सेम ही है।
क्योंकि ये बिल्कुल शॉर्ट है। तो इस तरह हम डायोड को टेस्ट कर सकते हैं। जो लैंप है माइक्रोवेव ओवन का, वो अगर ब्राइटनेस हाफ है तो ये रेक्टिफाइड ठीक है, और अगर फुल है तो वो शॉर्ट है, और अगर बिल्कुल ये स्विच को ऑफ किए हुए अगर बिल्कुल ऑन नहीं हो रहा तो फिर ये ओपन है और फिर भी खराबी है। तो चलिए अब हम कैपेसिटर को टेस्ट करेंगे। ये भी हाई वोल्टेज कैपेसिटर होता है। अब इसको जब हम टेस्ट करेंगे, और ये तकरीबन 1 माइक्रोफैरड का या 0.9 माइक्रोफैरड का होता है, तो जिससे जो लैंप है ये हाफ से भी कम ब्राइटनेस दिखाएगा। अगर बिल्कुल नहीं जल रहा है तो इसका मतलब है ये कैपेसिटर ख़राब है, और अगर फुल ब्राइटनेस के साथ जल रहा है स्विच को ऑफ करके तो इसका मतलब है कि कैपेसिटर शॉर्ट है, फिर भी ख़राब है। तो इसको बहुत डिम लाइट में चलना चाहिए, क्योंकि ये 1 माइक्रोफैरड का होता है। तो ये देखिए, मतलब बहुत डिम ये चल रहा है, हाफ से भी काफ़ी कम है। तो जितने ज़्यादा माइक्रोफैरड होंगे बल्ब जो है उतने ही ज़्यादा ब्राइटनेस के साथ जलेगा। अब मैं इसको स्विच को ऑन करता हूँ तो देखिए कितना डिफरेंस है। ये देखिए अभी ये फुल ब्राइटनेस के साथ है, और ये भी हाफ से भी कम है, तो तकरीबन 20-25% है। तो ये कैपेसिटर भी ठीक है। अभी एक दूसरा है, इसको टेस्ट करते हैं। ये भी ठीक है, देखिए बहुत कम ब्राइटनेस है। ये शॉर्ट है, डायरेक्ट 220 वोल्ट है, और ये कैपेसिटर के थ्रू 20-25% वोल्टेज इसको मिल रहे हैं। तो ये भी ठीक है। तो इस तरह कैपेसिटर और डायोड दोनों हम इसी लैंप के साथ टेस्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड, ये थी आज की वीडियो। मुझे उम्मीद है कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिए, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।